नमस्कार दोस्तों, देख सकते हैं ये हवाई का एक मॉडल का जो है ये सब बोर्ड है। और इसमें दिक्कत जो है देख सकते हैं दोस्तों, ये कनेक्टर जो है थोड़ा सा ये गल चुका है। और इस साइड देख पाएंगे आप जो है ये कनेक्टर थोड़ा सा ऊपर उठ गया है। ठीक है, तो ये कनेक्टर जो है चेंज करेंगे दोस्तों। तो कनेक्टर चेंज कैसे करते हैं इस वीडियो में आप पूरा देखिएगा, आप जान पाएंगे। तो मैंने एक जो है नया कनेक्टर लिया है, देख सकते हैं। इस कनेक्टर को जो है इसमें हम लगाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसको जो है पहले हम कहीं भी इसको फिक्स कर लेंगे। ठीक है, बोर्ड को पहले फिक्स कर लेंगे और उसके बाद जो है इसको आप चाहें तो हीट करके भी निकाल सकते हैं। अगर आपके पास अच्छा आयरन है तो आयरन से भी आप निकाल सकते हैं। तो पहले जो है इसको हीट करके निकालेंगे और उसके बाद जो है और इसको लगाएंगे। ठीक है, इस साइड देख सकते हैं ये एयरफोन कनेक्टर है, तो ये हमारा डैमेज नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले इसको कवरिंग कर देंगे। अभी जो है थोड़ा पेस्ट लगा के हीट देके इसको निकालेंगे। देख सकते हैं ये इजी वे में निकल चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं कनेक्टर हमने जो है निकाल लिया है। ठीक है, ये बाहर हमने कर लिया है। सॉरी, इसको देख सकते हैं अच्छी तरीके से जो है कनेक्टर निकल चुका है। दोस्तों इसको थोड़ा क्लीन कर लेंगे और उसके बाद नया कनेक्टर इस पे लगाएंगे। ये हमने क्लीन कर लिया है। अभी जो है इस पे थोड़ा पेस्ट लगा के और पीपीडी लगा के इस पे रिसोल्डिंग करना है। तो इस पे थोड़ा पेस्ट लगा लेंगे। और थोड़ा सा पीपीडी लगा लेंगे। थोड़ा सा ही लगाना है दोस्तों। इस पे ज़्यादा प्रेशर नहीं करना है, आराम से जो है आपको इस पर रिसोल्ड कर लेना है। और इसको फिर हम जो है क्लीन कर लेंगे ब्रश से। अभी बारी है दोस्तों नया कनेक्टर लगाने की। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा पहले फ्लक्स लगा लेंगे पेस्ट, और उसके बाद जो है नया कनेक्टर बिठाएंगे। तो देख सकते हैं ये नया कनेक्टर है और इसको जो है बराबर आपको प्रेसिंग कर लेना है। हीट मैंने 300 और एयर को जो है 2 पे रखा हुआ है। तो दूर से ही इसको जो है हीट करेंगे। हमने पीपीडी लगाया हुआ है तो हीट करने पे जो है जल्दी ये सेट कर लेगा दोस्तों। आपको बस इसका जो है बैलेंस मिला लेना है। कनेक्टर बैठ गया है दोस्तों एकदम इजी वे में।
अभी क्लीन कर लेंगे और उसके बाद देखते हैं, थोड़ा बोर्ड को ठंडा होने दें। अभी बोर्ड जो है ठंडा हो चुका है, तो इसको जो है क्लीन कर लेंगे। देख सकते हैं कनेक्टर अच्छी तरह से लग चुका है। इस तरह से आप कोई भी डिस्प्ले कनेक्टर या आपका सबबोर्ड का कनेक्टर या फिर कैमरा कनेक्टर कोई भी आप जो है इजीली चेंज कर पाएंगे। देख सकते हैं एकदम अच्छी तरीके से लग गया है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, क्योंकि इस तरह की अच्छी वीडियो जो है मैं अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी और दिन किसी और टॉपिक पे, तब तक के लिए